अच्छा, फिर ट्रैवल टाइम में दुरूद पढ़ने का एक और फायदा पता है क्या है? जिधर जिधर दुरूद पढ़ते हुए गुजरूंगा सारी जमीन दुरूद पढ़ने की गवाह होती चली जाएगी। हमारा ट्रैवल टाइम कैसे गुजरता है? गाड़ी में बैठे हैं तो गाने सुनने हैं, बल्कि अब तो मोटरसाइकिल में भी हेडफोन लगाया हुआ होता है, पता नहीं क्या सुन रहे होते हैं। अल्लाह के बंदों, जिधर जिधर से गुजर रहे हो गुनाह का क्यों गवाह कर रहे हो? दुरूद पढ़ते रहा करो, सफ़र भी खैर से हो जाएगा, रहमत भी बरसती रहेगी। और 1000 बार दुरूद पाक की एक और फजीलत सुनो। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसका मजमून है कि जो दिन भर में 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़े वो मरेगा नहीं जब तक जन्नत में अपना घर ना देख लेगा। मरने से पहले जन्नत में घर दिखा दिया जाए।